नमस्कार दोस्तों। आज मैं ग्लेज के एक और शानदार प्रोडक्ट बारे में बात करने जा रहा हूँ। जैसे कि आजकल मौसम ख़राब चल रहा है, कभी गर्मी कभी वर्षा, जिसकी वजह से आजकल सर्दी और खांसी के लिए बहुत सारे समस्या आजकल देखने को मिल रहा है। उसके लिए हमारे पास एक बहुत अच्छा सर्दी खांसी, चाहे गीला खांसी हो सूखा खांसी हो, इसके लिए बहुत अच्छा हमारे पास ये प्रोडक्ट है। जिस प्रोडक्ट का नाम है कफ एंड सिरप। ये आपको कफ एंड सिरप आपका किसी प्रकार से सर्दी खांसी हो, चाहे गीला हो सूखा सर्दी खांसी हो, उसके लिए आपको ये रामबाण है। आपको इसको सुबह या शाम 2 टाइम लेना है।